ये देखें नया इनका खुड्डा बनवा दिया है माशाल्लाह। इतनी मुर्गियां माशाल्लाह ले ली हैं मैंने। देखें गोंजली वाइट वाइट हैन हर कलर की को दे रहा है अरुदा को। भाई अरुदा माशाल्लाह प्यारा है। वो देखो आपके सर पे जा रहा है माशाल्लाह। पे बैठेगा कंधा वो तो उसके भाई बाल खा रहा है। उसके बाल देखना काटी काटी कर रहा है यार दोस्तों। देखना उसके बाल वो तो काट रहा है। अरुदा तुम्हारे बाल ये गंजा कर देगा तुम्हें। ओ उड़ गया ये। इसके पार तो नहीं पार काटे हुए इसके। चलो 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 ये ना प्यारे दोस्तों वो उड़ गया उधर। देखना उधर बैठ गया। वेलकम टू बैक माय यूट्यूब व्लॉग। आलका कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों आज करते हैं व्लॉग शुरू। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया क्या मेरी वीडियो पर आया, आपने मेरी वीडियो को ओपन किया। तो प्यारे दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार प्यारे दोस्तों जल्दी से कर लें। आप सबका एक एक बंदे का बहुत बहुत थैंक्स शुक्रिया। तो प्यारे दोस्तों सबसे पहले तो माशाल्लाह देखें कितना खूबसूरत मैं जगह कर दिया, कितने मैंने क्लीन कर दी है। और ये देखें इधर हमने ये गोट बांधते थे। ओ लाडो कहाँ भाग गई, लाडो कहाँ गई, नजर भी नहीं आ रही। दीवार पर बैठे हैं बिल्कुल फ्रेश हो गए। ये इनका पेट फुल हो गया। पहले दोस्तों अगर इनका पेट फुल ना हो ये सारा दिन ऐसे भागते रहते हैं इधर भी खाने की तलाश में। अगर पेट फुल हो जाए ना माशाल्लाह से डॉक्टर आराम से बैठे सो रही हैं। ये भी आई बंद करके सोने की कोशिश कर रहा है। गुलाडो भी नीचे सर करके देखें सोई पड़ी है, सोने की कोशिश कर रही है। और प्यारे दोस्तों देखें इधर माशाल्लाह बिल्कुल क्लीन कर दिया है। और डक्स के जो बेबी हैं वो अभी किधर हैं आपको भी नज़र नहीं आ रहे। आप देखें माशाल्लाह उधर हैं। अब इधर मैंने शिफ्ट किया है। चलते हैं उनको देखते हैं और उनको शायद मैं इधर शिफ्ट कर दूँ। धूप है इधर तो हम उनको लेकर आते हैं। ये मैं कहाँ पहुँच गया हूँ जी। प्यारे दोस्तों ये देखें माशाल्लाह मैंने न्यू मुर्गियाँ ली हैं। खूबसूरत हैं प्यारी हैं ना माशाल्लाह। ये देखें जी गोंजली भी है ब्लैक वाली। वो मुर्गा उसको देख रहा है कि ये मेरी बेस्ट फ्रेंड बनेगी। देखें जी माशाल्लाह। प्यारे दोस्तों मैं जो है इधर मोहल्ले में एक शादी थी उधर तो हमने माशाल्लाह खा लिया खाना वगैरह। ये मेरा खड़ा जी दोस्त मोहम्मद कदीर। और हमने कहा कि इधर मुर्गे हैं वो देख लेते हैं। इधर मोहल्ले में पास ही थी तो मैंने कहा शादी खाए हैं और जो मुर्गियाँ नज़र आई हैं तो मैंने कहा अपने प्यारे दोस्तों को उसे दिखाते हैं। ये देखें माशाल्लाह प्यारी मुर्गियाँ हैं इनकी। ये देखें ये देखे शके पाकि हैं। खाना वगैरह हमने खा लिया है। तो ये देखें मशीन खड़ी है। ये चारा काटते होंगे भैंसों का इधर है। तो चलें कदीर तो हम जाने लगे हैं जब बाहर। देखें जी इधर पास ही थी मोहल्ले में। ये देखें जी चलो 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 जो कैसी हो। तो प्यार दोस्त कह रहे हैं जी हवा है फ्रेश फ्रेश। शादी टैन खा पी लिया तो माशाल्लाह मज़ा आ गया। हाँ भाई क्या कर रहे हो आप तुम लोग। हाँ तो उधर वापस कहाँ पर वापस मतलब कि इनकी वही जगह पर। तो मतलब कि आप तो इनको इधर वापस ले चलना है ना क्योंकि माशा उधर हमने इसको सेवा बिठाया था तो अभी इसको मैं इधर शिफ्ट करने लगा हूँ इनकी मतलब और जगह पर। तो देखें मैं माशाल्लाह बोल के का खा लिया हो तुम्हारे लिए मैं शादी से लिया तो कुछ प्यारे दोस्त अपने एनिमल को भी ले जाते वहाँ पर शादी अटेंड करते। हाँ वो मुर्गे के साथ छोड़ते ऐसे दोस्ती मोस्ती कर रहे। तो प्यारे दोस्तों काफ़ी खूबसूरत मुर्गियाँ थी बिल्कुल सेम इसी वो गोंजी मुर्गी थी ब्लैक लेकिन उसकी ये बिल्कुल ऐसी थी गोंजल वगैरह मैंने उठा दिए हैं। देखें भाई शहजादी माशाल्लाह भी वो उधर अपना इसको चारा डाला था वो खाई जा रही है। छोटा छोटा जो बड़ा है माशाल्लाह। भाई प्यारे दोस्तों इंसानों से जानवर भी बहुत अच्छे होते हैं क्योंकि माशाल्लाह जो ये है कि अपना खाना बिल्कुल फिनिश करते हैं। इसको इन्होंने डाला था माशाल्लाह एक तीरा भी पड़ा। अगर कोई बच्चा कुचा भी है वो भी खाई जा रही है। तो खैर तू यार आजा प्यारे प्यारे आजा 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 माशाल्लाह। देखें भाई कैसे नौजवान मुर्गा भाई माशाल्लाह जवानी माशाल्लाह इसकी चमक रही है। तो ये है कि पहले की तरह मुझे इसकी शहजादी नहीं मिल रही प्यारे दोस्तों। कितनी खूबसूरत मिलती हैं दोगली मोगली होती हैं। तो मतलब ये है कि ना वो असील में से होती है और ना वो गोल्डन में से होती है। दरमियानी के लेकर क्या करना। पहले जैसे जो मसला अच्छी थी असील मुर्गे के साथ तो असील मुर्गे की अच्छी लगती है। इंशाल्लाह हमने वो ढूंढनी है वरना बतख तुम मिल जाओ। प्यारे दोस्तों बतख मिल जाए मुर्गे के साथ इनके पता नहीं कौन सा फिर बच्चा निकलेंगे। अल्लाह की कुदरत भाई ऐसा नहीं हो सकता। हर जोड़ी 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 होती है कोई और के साथ नहीं चीज मिल सकती। हाँ भाई चुन्नो मुन्नो क्या कर ले हो इधर से हमें थोड़ा सा दिखाओ ना बल्कि ठोकरा ये देखें। हाँ प्यारे दोस्तों आपको बताना चाहिए इंटे में लगाई हैं इसके। तो पहले दोस्तों पता क्यों क्यों खुदा ना खास्ता आपको पता तो है वो मैं खा कैसे मेरा दिल भी नहीं कह रहा कहना कि जब मैंने वो उधर एक दफ़ा मैंने चूचू जो चूजा था माशाल्लाह मैंने लिया था उधर मैंने ढका था वो उस जगह पर। तो वो न्योल आया नीचे से प्यार दोस्तों वो मतलब नरम जगह था सब वो पंजे से बहुत सख्त होते हैं ना वो अंदर चला गया वो चूचू मेरा खा गया। इसलिए मैंने ये ईंटें लगाई हुई हैं इस साइड पे माशाल्लाह। और ये है कि इनके पास भी कोई चीज़ ऐसी नहीं आती इनसे हर चीज़ डरती है। मुर्गियों के पास तो आ जाते हैं बिल्ला वगैरह या न्योल वगैरह माशाल्लाह फिर इनसे डरती है हमेशा अल्लाह करे डरती रहे। तो कभी मुकाबला करने की उनकी हिम्मत ना हो इनसे इसलिए मैंने माशाल्लाह ये ईंटें लगा ली हैं। और ये थोड़ा सा उठा कर दिखाते हैं और फिर इनको भी ले चलते हैं उधर माशाल्लाह। ये देखो
कितने प्यारे प्यारे हैप्पी मैंने इनके चारा डाला था और माशाल्लाह ये खाने भी हो गए हैं तो अच्छे हो गए हैं। आओ जी बिस्मिल्लाह। देखो भाई मेरा कज़न आया है मोहम्मद आफ्ताब। हाय कैसे हो? देख इसका, ये तुम इसका जो है ये क्या नारा मादी है? ये नार है। ये कहता है ये नारा है माशाल्लाह। देख कितना प्यारा है। दूसरा इसका कहाँ गया पार्टनर? दूसरा घर पे ही है, वो ज़्यादा डरता है ना इसलिए फिर अच्छा वो तो भाई माशाल्लाह प्यारे दोस्तों से कितना प्यारा पैरेट है। देखें क्यूट है, ये नहीं बोलता। ये बस अभी बातें सिखा रहे हैं, सीटी वगैरह मार लेते हैं। हाँ चलो इधर थोड़ा साय में आ जाओ, थोड़ी सी मुझे ना गर्मी लगे प्यारे दोस्तों। बस अब गर्मियाँ समझो आ गई हैं और वैसे ही मैंने जो कोई थोड़ी शर्ट सी पहनी है, मुझे गर्मी काफ़ी लग रही है। देखें माशाल्लाह कितना प्यारा पैरेट है। ये देखें अरुजा लेना है आपने, ले लो। वो देखें माशाल्लाह उसका अब मैं करूँगा हैंड, वो डरेगा। वो देखें नहीं आ जाएगा आपके हाथ में, आ जाएगा, लेकिन ऐसा लग रहा है जैसे वो डर रहा है, उसके देख पीछे पीछे जा रहा है। माशाल्लाह काफ़ी प्यारा तो है पैरेट है। हाँ जो लाडो पैरेट देख लो जी। डाक आ जाओ, तुम भी आ जाओ, नया साथी आया है। ओ उड़ गया ये, इसके पार तो नहीं पार काटे हुए हैं इसके। चलो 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 चलो, ये ना प्यारे दोस्तों वो उड़ गया उधर, देखना उधर बैठ गया। चलो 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 चलो, ये मुर्गी कह रहा कौन सा, ये गोंजल है। आराम से पकड़ो, कुछ नहीं होगा। हाँ वो देखें माशाल्लाह भाई बहुत अच्छी बात है, काफ़ी ट्रेन किया हुआ है इसने। अच्छी बात है भाई, शुक्र है वो कहीं जाता भी नहीं उसके पार। हालांकि काटे हुए कि नहीं काटे हुए? अभी नहीं काटे हुए कहता, लेकिन वो अभी शायद कभी कभी निकालता है ना, लेकिन वो कहीं जाता नहीं है। मतलब कि वो शायद दूसरे परिंदों से डरता हो, क्या वजह अभी उड़ा है तो इधर चला गया। देखो इसको दे रहा है अरुदा को भाई। अरुदा माशाल्लाह प्यारा है। वो देखो आपके सर पे जा रहा है माशाल्लाह। पे बैठेगा कंधा वो तो उसके भाई बाल खा रहा है, उसके बाल देखना काटी काटी कर रहा है यार दोस्तों। देखना उसके बाल वो तो काट रहा है। अरुदा तुम्हारे बाल ये गंजा कर देगा तुम्हें। अभी ले लो, डर ना जाओ। माशाल्लाह देखें हैप्पी हैप्पी हेलो हेलो हेलो। देखें डर रहा है भाई, इसके पास रहता है ना तो इसका ज़्यादा आदी है। जिसके पास भाई जो चीज़ रहती है, ये देखें भाई माशाल्लाह मैंने हैंड किया, वो डर रहा है, लेकिन अफ्ताब ने किया। हाथ करो। अब भाई मुझे डर लगता है कहीं काटी ना कर रहे। ये काटी भी बहुत करते हैं वो तो भाई माशाल्लाह। देखें उसका काफ़ी पालतू है। आ जाओ आ जाओ। चलो भाई नहीं आता, कहीं उड़ ना जाए, ये ना काम ख़राब हो जाए फिर तुम्हारा भी। भाई माशाल्लाह प्यारा पैरेट है, इसका खूबसूरत लगा रहा था। प्यारा है, लेना है आपने? आपका तो है ना, आपका पापा का। तो प्यारे दोस्तों इनका भी पैरेट है, काफ़ी खूबसूरत है। वो भी शायद मैंने आपको कभी दिखाया हो जब मैं उधर गया था, तो एक मैंने व्लॉग वैसे बनाया था इनके पैरेट का भी। माशाल्लाह इनके काफ़ी खूबसूरत पैट्स हैं। तो जी जा रहा है जी। हाँ अल्लाह हाफिज़, बाय बाय। कोई बात नहीं। भाई चलिए संभालो यार इसको, भाई ले आओ भाई, वो जा रहा है जी। चलो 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 इसको अंदर ले आओ। चलो भाई नहीं मारती ये, इतना डरती है ना। चलो तुम लोग पता नहीं, चलो इतना क्यों डर लगता है इसको, पता नहीं प्यारे दोस्तों इतना क्यों डर लगता है। तो प्यारे दोस्तों हाँ लो, उनको करते करते रह गए हैं प्यारे दोस्तों। वो फिर आ गया कज़न, आ गया उसके पैरेट देख लिया। अभी मैं उनको करने लगा था ना, तो वो दरवाज़ा से खड़काया, कहता मैं तोता लेके आया, देख लो। तो उसके पास माशाल्लाह है जोड़ी है, काफ़ी अच्छा उसका पैरेट लगा है। तो इंशाल्लाह जैसे मुझे कोई जोड़ी मालूम होती है, कोई खरीदने वाला हो या मैं खरीदूँगा उससे खरीद लूँगा। यार तुम एक ना, तुम्हें लेके नहीं आना चाहिए। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। तुम इतना डरती हो, देख पता नहीं गोट मारती है नहीं बेचारी, मासूम सी है। चलो जाओ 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 तो शाबाश। और ये गोंजलू देख रहे हैं भाई माशाल्लाह क्या खाई जा रहा है। इनको चावल डाले हैं, वो माशाल्लाह खाई जा रहा है बहुत शौक से। तो हाँ भाई लालू तुम खा लेती हो, बहुत शरारती होती जा रही हो। तो प्यारे दोस्तों क्यों ना मैं सोच रहा हूँ उनको अभी इधर ना ही किया जाए, क्योंकि प्यारे दोस्तों अभी फ़िलहाल उनको ऐसा करते हैं कि उधर ही रहने देते हैं। क्योंकि प्यारे दोस्तों आप देख रहे हैं ना, क्योंकि प्यारे दोस्तों वो ना अपने नीचे लेके बैठ गई है बच्चे। तो प्यारे दोस्तों वैसे अच्छी बात नहीं है, डिस्टर्ब नहीं करते उसे। वो बेचारी माँ अपने बच्चों को नीचे लेके बैठी है, तो फिर ऐसे हम उनके कहीं डिस्टर्ब करेंगे तो वो मतलब बात दुआ ना ये दे, या फिर चलो आराम से बैठिए सुकून से। कोई भी आराम से बैठा हो तो उसे तंग नहीं करना चाहिए। तो मैं सोच रहा हूँ इसको इंशाल्लाह हम इधर शिफ्ट करेंगे, आपको भी ज़रूर दिखाएंगे जब इनको शिफ्ट किया, चलाए फिराएंगे घुमाए फिराएंगे। तो अभी माशाल्लाह फ़िलहाल करिए इधर ही माँ को मैं चल दिखा देता हूँ। दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ, अभी इधर ही अच्छा है। तो अभी इधर ही अच्छा है माशाल्लाह, देखना प्यारे दोस्तों में पैरों के नीचे लेके बैठिए। ये देखें वो देखें माशाल्लाह, वो देखें सिरियाँ नज़र आ रही हैं। चलो अच्छा अभी इधर इनको मैंने वो दाने डाले थे, वो इन्होंने खा लिए हैं, अब आराम से सो रहे हैं। तो अभी माशाल्लाह इनको डिस्टर्ब नहीं करते हैं। अच्छा पैर डॉक्स मैं जा रहा हूँ, और कुछ चाहिए हो तो आवाज़ देना मुझे। मैं आ जाऊँगा जी। प्यारे दोस्तों मैंने ऊपर रखी हुई, किस वजह से रखी हुई है, क्योंकि ये डॉक्स देखें ओहो ऊपर जाती है, ये देखें बीट करती है और फिर नीचे उनके अंदर चली जाती है, उसका काम थोड़ा सा ख़राब हो जाता है। तो फिलहाल के लिए अभी इनको रखते हैं इधर, इंशाल्लाह तो शिफ्ट किया तो आपके साथ भी ज़रूर शेयर करेंगे। तो फिलहाल के लिए अभी चलते हैं, और कुछ चीज़ की ज़रूरत हो तो इनको हम ज़रूर देंगे। अगर कोई बच्चे हो, तुम लोगों को प्रॉब्लम हो, कोई मसला हो तो मुझे ज़रूर बताना। ओके दिल तो बहुत था कि इनको हम उधर शिफ्ट कर दें। तो माशाल्लाह जगह भी बिल्कुल कालीन है, नीट कर दिया इधर से। तो ऐसे करेंगे क्योंकि फिर सुबह इनको हम घुमाएंगे फिर आएँगे। आप आ जाओ आ जाओ आ जाओ, मतलब साफ जगह होगी, छोटे छोटे नरम मुलायम पाँव हैं और वो ऐसे इधर घूमे फिरेंगे।
जाएंगे इंशाल्लाह। आपके साथ भी हम ज़रूर शेयर करेंगे, दिखाएंगे कि तो अभी फ़िलहाल के लिए हम चलते हैं। देखिए माशाल्लाह लाडो को मैंने डाला है फ्रूट के छिलके, केला हो गया और ये ओहो नीचे देखो नीचे गिरा रही है, खा गई अभी। मैंने लेट तो मेरे को दिखाया माशाल्लाह खा गया। तो वो देखे किन्नू का छिलके वगैरह और उसके बाद अनार केला ये माशा सब चीज़ को डाली है। माशा खा गया, बहुत शौक से खा गया मज़े मज़े से माशाल्लाह जी। वैसे माशा बेबी देने वाली है तो ये इसके के लिए सेहत के लिए और बेस्ट है। ऐसी खुराक इसको डालनी चाहिए। माशाल्लाह बेबी मोटे होंगे, अच्छे होंगे, तंदुरुस्त होंगे।